बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आप कैसे हैं? ठीक हैं, खैरियत से हैं, और उम्मीद है कि स्टडी पे आप जोर दे रहे होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू डिस्कस द प्रीवियस लेक्चर समरी। वी हैव डिस्कस्ड इन प्रीवियस लेक्चर प्राइस अर्निंग रेशियोज एंड वी हैव डिस्कस्ड द परसेंटेज ऑफ रिटेन अर्निंग्स एंड वी हैव डिस्कस्ड द dividend payout ratio, dividend yield, and we have discussed the various options, rights, warrants, and we have solved the various practical exercises. Dear students, today we will discuss the various topics like book value per share, stock options. We will discuss about the restricted stock and stock appreciation rights, and we will solve the practical exercises. First of all, I would like to discuss the book value per share. Formula is given, but I would like to discuss the definition and what is the book value per share. An accounting term that measures the intrinsic value of a single share of a company stock, that is called book value. Book value is calculated by totaling the company assets minus company liabilities and all types of debts and the liquidation price of preferred stock, then dividing the result by the number of shares outstanding of the common stock holders, that is called book value. Book value preferred equity should be measured at the liquidation value if the liquidation value is available. Book value will consider the market value via this book value, and book value reflects that past unrecovered assets of the business, and market value reflects the potential of the firm. Dear students, now we will discuss the stock options. Very simple, a program within a company whereby employees are allowed to buy a specific number of shares in the company for a specific period of time and for a specific amount of time, that is called stock options. The options usually have an experience and exercise price equal to the market price at the time the options were given, and stock options fair value will be considered as expense is required by statement of financial accounting standard, and stock options allocate option fair value to the service period and date of grant through vesting date. And we will discuss the non-compensatory plans in case of stock options. Encourage, widespread ownership by employees, and slight discount from fair value. What does mean? कि in case of stock option, जब हम employees को ये right दे रहे हैं कि आप stock purchase कर सकते हैं company का, तो फिर हम slight discount market price से भी दे सकते हैं कि market में suppose 40 rupees का share है, तो might be possible you can get it within 30 rupees. So that is called slight discount from the company. And
no compensation expense is recognized in case of stock options. So dear students, what will be the formula for the calculation of impact of stock option expense? When we will calculate the impact of stock option expense, we need to follow this formula. What is the formula? Dear students, net income before non-recurring items, not including option expenses, minus net income before non-recurring items, including option expenses, divided by net income before non-recurring items of the business and not including option expenses. This will be the formula for the calculation of impact of stock option expenses of the business. Dear students, now I would like to discuss the restricted stock. What is the restricted stock? Very simple. Shares of stock given to the employees with certain stipulation that limit the employees' rights regarding the shares until he or she has been employed by the company for a certain period of time. That is called restricted stock. Employees possessing restricted stock may also be awarded certain rights associated with the shares, such as dividend payments for the common stock holders and voting rights. But it may take several years for an employee to be granted all the rights provided to stockholders. What does mean? In case of restricted stock, कि कॉमन स्टॉक होल्डर्स को ये वोटिंग राइट देना और अथॉरिटी देने में काफ़ी साल लग सकते हैं. इट्स डिपेंड ऑन दी एनुअल जनरल मीटिंग, मींस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मीटिंग्स. बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स विल बी डिसाइडेड कि किस कॉमन स्टॉक होल्डर्स को वोटिंग राइट देना है या नहीं देना. इन केस ऑफ रिस्ट्रिक्टेड स्टॉक ऑप्शंस, बेसिकली रिस्ट्रिक्टेड स्टॉक ओनली ऑथराइज to the employees of the business. When company wants के हमारे employees जो हैं वो हमारे साथ owner बन जाएं, तो कुछ certain time के लिए हम उनको कुछ shares offer कर देते हैं. अगर वो date गुजर जाए तो उसके बाद वो authorized नहीं है उन share को purchase करने में. That is called restricted stock. Now we will discuss in another way about the restricted stock sometimes offered to employees in lieu of stock option plans. Which kinds of restrictions in case of when we will discuss the restricted stock? Employee cannot sell stock for a specified period of time. Kya matlab? In case of restricted stock, jab company अपने एम्प्लॉयज़ को स्टॉक ऑफर कर देगी और वो ख़रीद लेंगे, तो एम्प्लॉयज़ ये अथराइज नहीं है कुछ अरसे तक कि वो स्टॉक किसी को भी बेच सके. बाकी कॉमन स्टॉक होल्डर्स एनी टाइम दे कैन सेल दी स्टॉक्स टू एनी पर्सन. बट इन केस ऑफ रिस्ट्रिक्ट स्टॉक दे कैन नॉट सेल दी स्टॉक टू दी जनरल पब्लिक फॉर ए स्पेसिफाइड टाइम पीरियड. And employees may forfeit the shares if they leave employer. क्या मतलब? Forfeited होता है जब्त कर लेना, कि अगर employees employer को छोड़ के चला जाए तो उसके shares को company जब्त कर लेगी, forfeited कर लेगी. क्योंकि ये basic principle है कि in case of restricted stock employees cannot sell the stock to the general public for a specified period of time.
तो अगर उस स्पेसिफिक पीरियड टाइम में वो कंपनी छोड़ के चले जाए, एम्प्लॉयमेंट छोड़ दें, तो देन कंपनी विल बी फॉरफिटेड द स्टॉक्स ऑफ द एम्प्लॉयज एंड अनदर रिस्ट्रिक्शन विल बी इम्पोज्ड बाई द कंपनी ऑन द एम्प्लॉयज इन केस ऑफ रिस्ट्रिक्टेड स्टॉक दैट विल बी अवार्ड्स मे बी लिंक्ड टू फाइनेंशियल गोल्स. अवार्ड भी आपके फाइनेंशियल गोल के साथ डियर स्टूडेंट्स लिंक करेंगे. नाउ वी विल डिस्कस द स्टॉक एप्रिसिएशन राइट्स. ये क्या है जी स्टॉक एप्रिसिएशन राइट्स? एम्प्लॉयज रिसीव्स कंपनसेशन इन शेप ऑफ कैश और इन स्टॉक. क्या मतलब कि समटाइम्स कंपनी एम्प्लॉयज को कैश की फॉर्म में एप्रिसिएशन दे देती है, समटाइम स्टॉक की फॉर्म में. कैश की फॉर्म में देख तो डेफिनेटली कंपनी विल पे दी कैश, अदरवाइज कंपनी विल पे दी सम शेयर्स टू दी एम्प्लॉयज ऑफ दी बिजनेस एंड वी विल कैलकुलेट दी डिफरेंस बिटवीन ऑप्शन प्राइस एंड दी मार्केट प्राइस. क्या मतलब? कंपनी विल ऑफर दी प्राइस टू द एम्प्लॉयज सपोज 40 रुपीज. 40 रुपीज विल बी द ऑप्शन प्राइस फॉर द एम्प्लॉयज. बट इन मार्केट द शेयर इज एग्जिस्ट विद द प्राइस ऑफ 50 रुपीज. डिफरेंस बिटवीन मार्केट प्राइस एंड ऑप्शन प्राइस विल बी 50 माइनस 40, दैट विल बी 10. दैट इज कॉल्ड बेसिकली स्टॉक एप्रिसिएशन राइट्स. एंड वी विल कंसीडर रुपीज 10. Then, in case of stock appreciation rights, we will consider expense in a function of market price. At the end of the year, we need to separate is my year and current expenses is separate minus prior recognition. Now, we will discuss the another option. That is stock based compensation. Stock based compensation means that may be awarded through the use of stock options, restricted stock and stock appreciation rights. What does mean? कि stock based compensation है वो तीन तरीके से दी जा सकती है. या तो वो employees को stock option दे दें या restricted stock दे दें या फिर स्टॉक एप्रिसिएशन राइट्स दे दें. तो वी कैन कैलकुलेट दी स्टॉक बेस्ड कंपनसेशन विद थ्री ऑप्शंस. फर्म्स वेयर इन देयर यूज ऑफ दीज मेथड्स ऑफ ग्रांटिंग स्टॉक बेस्ड कंपनसेशन एंड वी विल सिलेक्ट ए सिंगल मेथड आर यूज टू ऑफ दी थ्री मेथड्स आर वी कैन यूज ऑल थ्री इन कम्बिनेशन. क्या मतलब? या तो हम तीनों ऑप्शन को एक्सरसाइज कर सकते हैं. कुछ हिस्सा आप स्टॉक ऑप्शन का ले लें, कुछ हिस्सा आप रिस्ट्रिक्टेड स्टॉक का ले लें, कुछ शेयर आप स्टॉक एप्रिसिएशन राइट से ले लें, या आप कोई भी दो ऑप्शन ले सकते हैं, या फिर आप सिंगल ऑप्शन यूज कर सकते हैं. इट्स अप टू द एम्प्लॉयज ऑफ द बिजनेस. कंपनी बेसिकली इन दिस केस लिबरल पॉलिसी इख्तियार करेगी कि आप या तो तीनों एक्सरसाइज एक वक्त में एक्सरसाइज कर लें, या फिर इनमें से कोई दो राइट्स आप ले लें, या फिर एक ले लें. दैट इज कॉल्ड स्टॉक बेस्ड कंपनसेशन. तो डियर स्टूडेंट्स, नाउ वी विल सॉल्व द प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स अबाउट दीज टर्मिनोलॉजीज. ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द बेसिकली वेरियस रेशियोज. फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू रीड आउट द एक्सरसाइज. ऑलरेडी आपको ये बात याद होगी, कई दफा मैं ये बात आपको याद करवा चुका हूँ कि हमारा मेन फोकस न्यूमेरिकल होगा, क्योंकि ये बेस्ड ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है. तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हमारी सब न्यूमेरिकल हैं, लाइक कैश फ्लो स्टेटमेंट, इनकम स्टेटमेंट, बैलेंस शीट्स, स्टेटमेंट ऑफ स्टॉक होल्डर्स इक्विटी, स्टेटमेंट ऑफ रिटेन अर्निंग्स एटसेट्रा. तो ये स्टूडेंट्स विदाउट न्यूमेरिकल ये सब्जेक्ट के ऊपर ग्रिप आपकी नहीं हो सकती.
तो लिहाजा मैक्सिमम ट्राई करते हैं कि मैक्सिमम एक्सरसाइजेज हम सॉल्व करें. नाउ एज यूजुअल वी विल रीड आउट द एक्सरसाइज फर्स्ट. व्हाट इज द क्वेश्चन, मेरे साथ रहिए. अकॉर्डिंग टू द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स फॉर सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स इनकॉर्पोरेशन द फर्म हैज टोटल एसेट्स वैल्यूड एट 220 मिलियन. इट ऑल्सो हैज टोटल लाइबिलिटीज ऑफ $140 million. कंपनी रिकॉर्ड इंडिकेट दैट द फर्म हैज इशूड 2 million शेयर्स ऑफ स्टॉक. व्हाट आर द रिक्वायरमेंट्स? फर्स्ट रिक्वायरमेंट इज देयर बेस्ड ऑन द अबव इंफॉर्मेशन वी नीड टू कैलकुलेट द बुक वैल्यू फॉर अ शेयर ऑफ अ सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स इनकॉर्पोरेशन. व्हाट इज द सेकेंड रिक्वायरमेंट? दैट इज वी नीड टू कैलकुलेट द शेयर ऑफ सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स इनकॉर्पोरेशन करंटली हैज अ मार्केट वैल्यू ऑफ द शेयर इज $50. व्हाट इज द मार्केट टू बुक रेशियो? तो रिक्वायरमेंट क्या है? मार्केट टू बुक रेशियो. नाउ वी विल सॉल्व द प्रैक्टिकल एक्सरसाइज. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल कैलकुलेट द बुक वैल्यू फॉर अ शेयर. कंपटीशन ऑफ बुक वैल्यू ऑफ अ शेयर फार्मूला विल बी टोटल एसेट्स माइनस टोटल लाइबिलिटीज डिवाइडेड बाय आउटस्टैंडिंग या टोटल नंबर ऑफ शेयर्स. तो डियर स्टूडेंट्स, व्हाट विल बी द फार्मूला फॉर द कैलकुलेशन ऑफ बुक वैल्यू ऑफ शेयर? टोटल एसेट्स माइनस टोटल लाइबिलिटीज डिवाइडेड बाय आउटस्टैंडिंग शेयर्स आर टोटल नंबर ऑफ शेयर्स. तो क्वेश्चन से हम डेटा ले सकते हैं. टोटल एसेट्स आर गिवन 220 मिलियन एंड लाइबिलिटी इज 140 मिलियन. तो सिंपल है, 220 मिलियन माइनस 140 मिलियन डिवाइडेड बाय आउटस्टैंडिंग शेयर्स. टोटल नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स आर 2 million शेयर्स डिवाइडेड बाय 2 million शेयर्स. तो डी स्टूडेंट, सिंपल है कैलकुलेशन. 220 में से ये माइनस किया आपने, 80 डिवाइडेड बाय 2, तो प्राइस विल बी दी $40. दी बुक वैल्यू फॉर ए शेयर ऑफ सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स इज $40 एज कैलकुलेटेड अबव. डियर स्टूडेंट्स, क्या हमने कैलकुलेट किया? बुक वैल्यू फॉर अ शेयर. तो फार्मूला था टोटल एसेट्स माइनस टोटल लाइबिलिटीज डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ शेयर्स और आउटस्टैंडिंग शेयर्स. तो हमारी बुक वैल्यू पर शेयर क्या आई? $40. नाउ वी विल कैलकुलेट अनदर रेशियो, दैट इज के वो क्या है जी? मार्केट टू बुक वैल्यू रेशियो. बी पार्ट कंपटीशन ऑफ मार्केट
वैल्यू ऑफ अ शेयर और बुक वैल्यू फॉर अ शेयर इनकी फार्मूला होगा कि मार्केट वैल्यू ऑफ ए शेयर डिवाइडेड बाय बुक वैल्यू फॉर अ शेयर. तो मार्केट वैल्यू ऑफ ए शेयर इज गिवन $50 डिवाइडेड बाय बुक वैल्यू फॉर अ शेयर ऑलरेडी वी हैव कैलकुलेटेड दैट इज $40. दैट विल बी $1.25 दैट इज मार्केट वैल्यू टू बुक रेशियो. तो ये हमारे पास 1.25 इसका आंसर आ जाएगा. किस चीज का? कि मार्केट वैल्यू टू बुक वैल्यू ऑफ शेयर. तो डियर स्टूडेंट्स, वेरी सिंपल कि फार्मूला क्या होगा. मार्केट वैल्यू ऑफ अ शेयर डिवाइडेड बाय बुक वैल्यू ऑफ अ शेयर. तो मार्केट वैल्यू पर शेयर इज गिवन दैट इज $50 डिवाइडेड बाय बुक वैल्यू फॉर अ शेयर दैट इज $40. तो डियर स्टूडेंट्स, नाउ वी विल कैलकुलेट, वी विल डिस्कस दी अनदर प्रैक्टिकल एक्सरसाइज दैट इज फॉर 4 years मैरिनेशंस इन्वेस्टेड $4,000 ईच ईयर इन अमेरिकन बैंक स्टॉक. द स्टॉक वॉज सेलिंग फॉर $34 इन 2007, for $48 in 2008 and $37 in 2009 and $52 in 2010. What is the requirement? What is MS Nation's total investment in American bank stock? Okay, what is the total investment of the business? कैलकुलेट कर लेते हैं. कंपटीशन ऑफ नेशन टोटल इन्वेस्टमेंट सिंपल फॉर्मूला है. इन्वेस्टमेंट ऑफ ईच ईयर मल्टीप्लाई बाय नंबर ऑफ ईयर्स. तो डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास इन्वेस्टमेंट ईच ईयर है $4,000 मल्टीप्लाई बाय नंबर ऑफ ईयर्स आर 4, दैट विल बी $16,000 total investment in American bank. Now we can calculate another problem, that is after 4 years how many shares does MS Nations own. After 4 years wo kitne shares ka owner hai. So we can calculate easily. Computation of MS Nations shares owned सिंपल है जी. 2007 से हम स्टार्ट करेंगे. 2008 देन 2009 देन 2010 देन हम कैलकुलेट 4,000 शेयर्स डिवाइडेड बाय रेट देन 4,000 शेयर डिवाइडेड बाय रेट रेट हम देख लेते हैं 4,000. तो प्राइस ऑफ द शेयर इज गिवन फॉर ईयर 2007 34 सेलिंग प्राइस से हम डिवाइड करते जाएंगे 34 देन 48 देन 37 then
52. तो डियर स्टूडेंट्स 4000 इन्वेस्टमेंट है, सेलिंग प्राइस गिवन है 4 इयर्स की 34, 48, 37 एंड 52. तो क्या करेंगे कि इन्वेस्टमेंट डिवाइडेड बाय सेलिंग प्राइस, तो वी विल कैलकुलेट दी टोटल नंबर ऑफ शेयर्स ओन्ड बाय दी एमएस नेशंस. तो फर्स्ट ईयर में 2007 में ही विल बी दी ओनर ऑफ 117.6 शेयर्स, देन डिवाइड करके 83.3 शेयर्स, देन 108.1 शेयर्स, देन 76.9 शेयर्स. तो डी स्टूडेंट सबका टोटल कर लें आप, दैट विल बी 385.9 शेयर्स. तो डियर स्टूडेंट्स एमएस नेशन विल बी द ओनर ऑफ 385.9 शेयर्स, यू कैन से 386 शेयर्स जब आप राउंड अप करेंगे, तो ये ओनर होगा आपका शेयर्स का. नेक्स्ट सी पार्ट इज दिस, व्हाट इज द एवरेज कॉस्ट पर शेयर ऑफ एमएस नेशन इन्वेस्टमेंट. एवरेज कॉस्ट वो कह रहा है कि फाइंड आउट करें. सी पार्ट कंपटीशन ऑफ एवरेज कॉस्ट पर शेयर. फॉर्मूला विल बी दी टोटल इन्वेस्टमेंट divided by total number of shares. Total investment is given $16,000 divided by 385.9. Average price will be $41.46. So dear students, bada simple calculation hai कि लास्ट कैलकुलेशन थी कि एवरेज कॉस्ट ऑफ पर शेयर निकालें, तो हमने सिंपल क्या किया, टोटल इन्वेस्टमेंट डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ शेयर्स ओन्ड बाय दी एमएस नेशंस. तो टोटल हमारे पास एवरेज कॉस्ट पर शेयर आएगी $41.46. नाउ डियर स्टूडेंट्स वी विल डिस्कस अनदर एक्सरसाइज. व्हाट इज द एक्सरसाइज? एज यूजुअल फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल रीड आउट द एक्सरसाइज. Calculating earnings per share, price earning ratios and book value per share. As a stockholder in Bozo Oil Company, you receive its annual report for the company. In the financial statements, the firm has reported assets of $9 million and liabilities of $5 million. After tax earnings of $2 million and 750,000 outstanding shares of common stock. What are the requirements for the calculation of this exercise? First requirement is calculate the earnings per share of Bozo Oil Company common stock. Second requirement is, assuming that a share of Bozo Oil Company common stock has a market value of $40, what is the firm price earning ratio? Third and last requirement is, calculate the book value of a share of Bozo Oil Company. So we will calculate one by one. First of all, we will calculate the earning per share.
कंप्यूटेशन ऑफ अर्निंग्स पर शेयर इज इक्वल टू फॉर्मूला विल बी दी इनकम आफ्टर टैक्स डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग। वेरी सिंपल फार्मूला फॉर द कैलकुलेशन ऑफ अर्निंग पर शेयर दैट इज एन इनकम आफ्टर टैक्स डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग। तो हम अमाउंट क्वेश्चन से ले सकते हैं आसानी से। इनकम इज गिवन दैट इज 2 million डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ शेयर्स 750,000। तो यहां एक माइंड में बात रखिएगा, प्रेफर्ड स्टॉक इसमें डिवाइड नहीं होंगे बल्कि ओनली वी विल टेक दी वी विल कंसीडर दी कॉमन स्टॉक। तो 2 million मीन्स 20 lakh डिवाइडेड बाय 750,000। $2.67 पर शेयर विल बी दी अर्निंग पर शेयर ऑफ दी बिजनेस। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, बड़ी सिंपल सी कैलकुलेशन है। तो उम्मीद है कि अभी आपको फार्मूला वगैरह याद हो गया होगा। नाउ वी विल कैलकुलेट दी अनदर रेशियो। नाउ वी विल कैलकुलेट दी प्राइस अर्निंग रेशियो कंपटीशन ऑफ प्राइस अर्निंग रेशियो। फॉर्मूला विल बी द प्राइस पर शेयर डिवाइडेड बाय अर्निंग्स पर शेयर। तो डियर स्टूडेंट्स, इस फॉर्मूले से एक बात आपको समझ आ जानी चाहिए कि इफ वी नीड टू कैलकुलेट दी प्राइस अर्निंग रेशियो देन वी मस्ट कैलकुलेट दी अर्निंग प्राइस पर शेयर, क्योंकि इस फार्मूले में अर्निंग पर शेयर जो है एज ए डिनोमिनेटर यूज हो रहा है। तो अगर इसका डेटा गिवन हो तो फिर तो बहुत आसान है, अदरवाइज वी विल हैव टू कैलकुलेट दी अर्निंग प्राइस रेशियो। प्राइस पर शेयर इज गिवन, हम देख सकते हैं दैट इज $40। डिवाइडेड बाय 2.67 अर्निंग पर शेयर। इसको आप डिवाइड कर लें, बहुत सिंपल है। तो रिजल्ट विल बी दी प्राइस अर्निंग रेशियो। $14.98 मीन्स 15 प्राइस अर्निंग रेशियो। अगर हम राउंड ऑफ कर लेंगे तो 14.98 मीन्स 15। तो डियर स्टूडेंट्स, ये भी बहुत आसान फार्मूला था। नाउ वी कैन कैलकुलेट अनदर रेशियो। व्हाट इज द अनदर रेशियो? कैलकुलेट द बुक वैल्यू ऑफ ए शेयर। नाउ वी विल कैलकुलेट द बुक वैल्यू कंपटीशन ऑफ बुक वैल्यू। फॉर्मूला विल बी द एसेट्स
माइनस लाइबिलिटीज डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग एसेट्स आर गिवन वी कैन टेक द अमाउंट फ्रॉम क्वेश्चन टोटल एसेट्स आर 9 मिलियन माइनस लाइबिलिटीज 5 मिलियन 9 मिलियन मीन 90 लाख माइनस 50 लाख डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग आर 750,000 रेशियो विल बी 5.33 दैट इज कॉल्ड बुक वैल्यू पर शेयर. तो डियर स्टूडेंट अनदर वेरी सिंपल कैलकुलेशन वी हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड द बुक वैल्यू पर शेयर. नाउ वी कैन डिस्कस अनदर प्रॉब्लम. व्हाट इज द अनदर क्वेश्चन. एज यूजुअल वी विल रीड आउट द क्वेश्चन फर्स्ट देन वी विल सॉल्व इट. द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन वॉज इन द एनुअल रिपोर्ट ऑफ एक्स वाई जी कंपनी. डेटा इज गिवन फॉर ईयर 3 दैट इज 2003, 2002 and 2001. अर्निंग पर शेयर इज गिवन दैट इज $1.12, $1.20 and $1.27. कैश डिविडेंड पर शेयर कॉमन स्टॉक होल्डर इज गिवन $0.90, $0.85 and $0.82. मार्केट प्राइस पर शेयर इज गिवन दैट इज $12.80, $14 and $16.30. टोटल कॉमन डिविडेंड्स आर गिवन $21.7 million, $19.50 million and $18.36 million. Shares outstanding end of year 24.28 million and 3.1 million and 22.5 million. Total assets are given 12.80 million, 126.7 million and 126.04 million. And non-redeemable preferred stocks are given, that will be 15.30 million, 15.30 million and 15.30 million. And preferred dividends are given in the question, that is 0.91 million and 0.91 million and 0.91 million. Net income is given 31.20 million, 30.60 million and 29.80 million. We need to calculate the various items. First of all, compute the following for 2003, 2002 and 2001, that is book value per share, only we need to calculate the book value per share in this question. Computation of book value per share. Formula will be the simple common stock equity divided by number of common shares outstanding. Now we need to calculate the various amounts, then we can calculate the
book value per share. First of all, we will create four columns for year 2003, 2002, then 2001. Total assets of the business given in the question, we can take the amount 1,28,00,000. One, five times zero. For the year 2002, we can take the amount 1,26,725 times zero. 6,725 times zero. Then for year 2001, total assets are 1,260 4 5 times 0 less liabilities. Liabilities are given ₹80,04,00,000. Then for year 2002, liabilities are given ₹80,85,00,000. Then for year 2001, liabilities are given 799,25 times zero. 7,99,25 times zero. That is called stockholders equity. ये आप माइनस कर देंगे. नेट रिजल्ट विल बी दी फॉर ईयर 2003 479,700,000 एंड ईयर फॉर ईयर 2002 अमाउंट विल बी दी 458,700,030 एंड फॉर ईयर 2003 461,200,030. तो डियर स्टूडेंट्स, ये हमारे पास स्टॉक होल्डर इक्विटी आ गई. हमने क्या किया, एसेट्स में से लाइबिलिटीज को माइनस कर दिया, तो हमारे पास जो रिजल्ट आया दैट इज कॉल्ड स्टॉक होल्डर्स इक्विटी लेस नॉन रिडीमेबल प्रेफर्ड स्टॉक. दैट इज ऑल्सो गिवन फॉर ईयर 2003 153,000,000. ये भी माइनस कर दें. फॉर ईयर 2002 153,000,000. प्रेफर स्टॉक बेसिकली अमाउंट इज कॉन्स्टेंट 153,000,000. ये सब माइनस कर दें. रिजल्ट विल बी दी ए कॉमन स्टॉक इक्विटी दैट इज $464,400,000 फॉर ईयर 2003. नाउ वी कैन कैलकुलेट कॉमन स्टॉक इक्विटी फॉर ईयर 2002. दैट इज 443,400,000 एंड फॉर ईयर 2001 445,900,000. तो डियर स्टूडेंट्स,
हमने ये सारी कैलकुलेशन किसके लिए की? बेसिकली वी नीड द अमाउंट ऑफ कॉमन स्टॉक इक्विटी. नाउ वी हैव कैलकुलेटेड द कॉमन स्टॉक इक्विटी. तो ये अमाउंट हम एज ए ऊपर लिखेंगे और डिवाइड कर देंगे हम टोटल नंबर ऑफ कॉमन शेयर्स आउटस्टैंडिंग से. तो फॉर ईयर 2003 सबसे पहले हम कर रहे हैं, अमाउंट विल बी दी $464,400,000 डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग. इन क्वेश्चन में गिवन है 2,42,80,000. तो कैलकुलेट कर लें कैलकुलेटर के साथ. तो हमारे पास बुक वैल्यू पर शेयर फॉर ईयर 2003 आ जाएगी. तो क्या है, कैलकुलेटर से आप कैलकुलेट करें और प्लीज मुझे भी बताएं क्या रिजल्ट आएगा, जल्दी करें. ओके, नो प्रॉब्लम, आई कैन टेल यू रिजल्ट विल बी दी $19.13, दैट इज बुक वैल्यू फॉर ईयर 2003. नाउ वी विल कैलकुलेट द बुक वैल्यू फॉर ईयर 2002 की कॉमन स्टॉक इक्विटी गिवन है 443,400,000 डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स आर गिवन 1,12,67,00,000. इसको भी डिवाइड कर लें, दैट विल बी $19.19 बुक वैल्यू फॉर ईयर 2002. नाउ वी विल कैलकुलेट दी बुक वैल्यू फॉर ईयर 2001. कॉमन स्टॉक इक्विटी ऑलरेडी वी हैव कैलकुलेटेड 445,900,000 डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग, दैट इज 2,25,00,000. कैलकुलेटर से इसको भी जल्दी से डिवाइड कर लें तो रिजल्ट विल बी इन फ्रंट ऑफ यू, दैट इज $19.82. डियर स्टूडेंट्स, इफ यू कैन सी योर बुक वैल्यू हैज डिक्रीज्ड इन 2003 इफ यू विल कंपेयर विद द ईयर 2002 एंड 2001. इन 2001 बुक वैल्यू वर 19.82, बट इन 2002 इट हैज डिक्रीज्ड, दैट इज 19.19, एंड इन 2003 इट हैज डिक्रीज मोर, दैट इज 19.13. दिस इज नॉट गुड साइन फॉर द बिजनेस. Now we will discuss another problem. What is the problem? ABC is primarily engaged in the worldwide production, processing, distribution and marketing of food products. The following information is extracted from its 2003 and from the annual report of the company. Data is given, earning per share for year 2003 and 2002 is given, that is 1.08 and 1.14. Cash dividend per common shares are given $0.80 and $0.76. Market price per common share is given, that is $12.94 and $15.19. And another item is given, that is common shares outstandings. आपके सामने 2,53,80,000 के and 2,53,16,000 के. Total assets are given, total liabilities are given, और non-redeemable preferred stock is also given in the question. Preferred dividends, you can see. Net income is also here. We need to calculate the, based on these data,
compute the following for year 2003 and for year 2002. We need to calculate the book value per share. Computation of book value per share formula simple है, common stock equity divided by number of common shares outstanding. Dear students, again we need to calculate the amount of common equity. Without calculation of common equity amount, we are not able to find out the book value per share. Very simple way. सबसे पहले आप column create करें 2003, 2002 और आप total assets लिखें. वन टू सिक्स फोर जीरो एट सिक्स ट्रिपल जीरो. तो ये एसेट्स हैं हमारे पास ईयर 2003 के लिए. नाउ वी कैन टेक द अमाउंट फ्रॉम क्वेश्चन. टोटल एसेट फॉर ईयर 2002 वो भी गिवन है डॉलर 1173924000 माइनस टोटल लाइबिलिटीज. तो डियर स्टूडेंट्स वो भी हर साल की गिवन है डॉलर 8237580000 फॉर ईयर 2003. नाउ we will subtract the liabilities for year 2002, that is 742499000. So dear students, now we will subtract the liabilities from total assets. Line lagaye, calculator pakde aur asset mein se liabilities ko माइनस करना शुरू कर दें. बड़ी एहतियात से माइनस कीजिएगा बिकॉज अमाउंट बड़ी लंबी है, डिजिट बहुत ज्यादा है कि कोई एक सिफर भी भूलने से आपका रिजल्ट चेंज हो जाएगा. तो मैं भी माइनस कर रहा हूं, आप भी कैलकुलेटर से करें. रिजल्ट विल बी दी 1660000, दैट इज स्टॉक होल्डर इक्विटी. नेक्स्ट आप कैलकुलेट कर लें, दैट इज बल्कि आप इकट्ठे स्टॉक होल्डर इक्विटी जो उसकी प्रेफर्ड की है वो भी आप माइनस कर दें. वो है 1660000 ब्रैकेट लगा दें, that is preferred stockholders amount. And आप ये अमाउंट सेम होगी नेक्स्ट ईयर में भी. तो रिजल्ट विल बी दी कॉमन इक्विटी. अब सबको इकट्ठा आप माइनस कर दें. तो डी स्टूडेंट्स जब आप माइनस करेंगे, कैलकुलेटर आपके पास है, टोटल एसेट्स माइनस टोटल लाइबिलिटीज माइनस प्रेफर्ड स्टॉक होल्डर्स इक्विटी और वी आर एबल टू फाइंड आउट दी कॉमन स्टॉक इक्विटी. कैलकुलेटर से आप जस्ट माइनस करें और कुछ भी नहीं करना, तो रिजल्ट विल बी दी कॉमन स्टॉक इक्विटी, दैट इज डॉलर 423
728000 फॉर ईयर 2003। एज इट इज हम 2002 पे इम्प्लीमेंट करेंगे तो हमारे पास कॉमन स्टॉक इक्विटी आ जाएगी। तो देखिए $414 825000 दैट इज कॉल्ड कॉमन इक्विटी। और नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर आपके पास है क्वेश्चन में है वो कितने हैं जी 2,53,80,000 फॉर ईयर 2003। हमारे पास कॉमन स्टॉक इक्विटी है $423,728,000 डिवाइडेड बाय 2,538,000। तो ये आप डिवाइड कर दें, कैलकुलेटर आपके पास है, सिर्फ आपने डिवीजन करनी है कि आपने कॉमन स्टॉक इक्विटी फाइंड आउट कर ली है डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ कॉमन शेयर्स आउटस्टैंडिंग। तो रिजल्ट विल बी दी 16.70 बुक वैल्यू पर शेयर। तो इसी तरह हम फॉर ईयर 2003 वी कैन कैलकुलेट दी बुक वैल्यू पर शेयर। कॉमन इक्विटी इज इन फ्रंट ऑफ यू ऑलरेडी, वी हैव कैलकुलेटेड दी कॉमन इक्विटी दैट इज 414825000 डिवाइडेड बाय आउटस्टैंडिंग शेयर्स। हम वी कैन टेक द अमाउंट फ्रॉम क्वेश्चन दैट इज 2,53,16,000। तो सिंपल कैलकुलेटर से आप इसको भी डिवाइड कर लें तो वी विल फाइंड आउट दी बुक वैल्यू पर शेयर। कैलकुलेटर उठाएं और बड़ी एहतियात से इसको डिवाइड कीजिएगा। एक सिफर के मिस होने का मतलब यह है कि आपका रिजल्ट टोटली चेंज हो जाएगा। तो रिजल्ट इज $16.39। तो डियर स्टूडेंट्स, वी हैव कैलकुलेटेड दी बुक वैल्यू पर शेयर फॉर 2 years। नाउ वी विल डिस्कस दी अनदर क्वेश्चन। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल रीड आउट दी क्वेश्चन। जैजी जूनियर्स ए डिटेल क्लॉथिंग मैन्युफैक्चरर रिपोर्टेड द फॉलोइंग प्रॉफिट फिगर्स इन इट्स ईयर 2010 एनुअल रिपोर्ट। अर्निंग्स बिफोर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स आर गिवन। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लॉस एंड नेट ऑफ टैक्स इज गिवन। नेट इनकम इज देयर, यू कैन सी। बेसिक अर्निंग पर शेयर इज ऑल्सो बेसिकली गिवन बिफोर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स एंड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लॉस नेट ऑफ टैक्स इज गिवन एंड नेट इनकम इज गिवन। डियर स्टूडेंट्स, नाउ we will discuss the requirement. First of all, we will need to read out the note. On September 3rd, the firm experienced a substantial fire loss. The uninsured portion of the loss was $547,910, जो कि uninsured था. This loss reduced इनकम टैक्सेस बाय 200,1804 डॉलर। वट आर द रिक्वायरमेंट्स? देर आर 3 रिक्वायरमेंट्स। यू हैव बीन आस्क्ड टू प्रोजेक्ट 2011 अर्निंग्स फॉर जैजी जूनियर्स। योर रिसर्च इंडिकेट्स दैट अ 12% राइज इन अर्निंग्स इज रीजनेबल। कंप्यूट द एस्टिमेटेड अर्निंग्स and basic earnings per share. Explain your answer. First requirement is this. So we need to calculate the first requirement first. Computation of estimated and basic earnings per share.
बेसिक अर्निंग्स पर शेयर इज इक्वल टू अर्निंग्स बिफोर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स मल्टीप्लाई बाय राइज इन अर्निंग्स अर्निंग बिफोर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स इज गिवन वी कैन सी इन क्वेश्चन वन सेवन टू सिक्स जीरो वन जीरो इसका आप 12% ले लेंगे. सिंपल आपकी जो अर्निंग्स गिवन है क्वेश्चन में 17,26,010 इसके ऊपर 12% इंक्रीज हुआ है. आप इसका 12% लें, वो जो अमाउंट आएगी वो इसमें ऐड कर देंगे तो टोटल हमारे पास अर्निंग्स बिफोर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स आ जाएंगी. तो इसका 12% लिया आपने तो अमाउंट इज 207121 प्लस 172601 0 इज इक्वल टू $19,33,131 दैट विल बी दी टोटल अर्निंग बिफोर एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स. तो क्या हुआ कि हमने सिंपल जो अर्निंग्स गिवन थी उसके ऊपर 12% राइज उसने गिवन दिया हुआ है. 12% लिया, अमाउंट हमारे पास आई 207121 वो हमने ऐड कर दी प्रीवियस अर्निंग में तो हमारे पास टोटल अर्निंग्स फॉर दी करंट पीरियड आ गई. तो डियर स्टूडेंट्स ये हमारी पहली कैलकुलेशन थी. नाउ वी नीड टू कैलकुलेट दी बेस अर्निंग्स बेसिक अर्निंग पर शेयर कंपटीशन ऑफ बेसिक अर्निंग्स पर शेयर इज इक्वल टू मल्टीप्लाई बाय राइज इन अर्निंग्स बेसिक अर्निंग पर शेयर इज गिवन 3.13 मल्टीप्लाई बाय राइज इज 1.12. तो डियर स्टूडेंट्स 1.12 कहां से आया. सपोज हमारी अर्निंग पहले 1 थी, 12% इंक्रीज हुआ, 12% हमने 1 में ऐड किया दैट इज 1.12. तो इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास रिजल्ट आ गया दैट इज $3.51. तो हमारी फर्स्ट रिक्वायरमेंट में दो पोर्शन थे. पहला पोर्शन था कि आप कैलकुलेट करें एस्टिमेटेड अर्निंग्स, हमने एस्टिमेटेड अर्निंग कैलकुलेट कर ली. नेक्स्ट हमारी रिक्वायरमेंट थी बेसिक अर्निंग पर शेयर तो वो भी हमने फाइंड आउट कर ली. तो नेक्स्ट हमारे पास डियर स्टूडेंट्स कैलकुलेशन है कंप्यूट द नंबर ऑफ शेयर्स ऑफ कॉमन स्टॉक आउटस्टैंडिंग. हमने कॉमन स्टॉक आउटस्टैंडिंग के शेयर्स को फाइंड आउट करना जो हमारे पास नहीं है इन 2010 यूजिंग नेट इनकम एंड बेसिक अर्निंग पर शेयर ऑफ $2.50. बेसिक अर्निंग पर शेयर हमने 2.50 लेनी है ना कि हमने प्रीवियस वाली लेनी है. ठीक है तो देयर इज नो प्रेफर्ड स्टॉक आउटस्टैंडिंग. तो ये भी उसने क्लियर कर दिया कि इस क्वेश्चन में प्रेफर्ड स्टॉक आउटस्टैंडिंग नहीं है. वी नीड टू कैलकुलेट दी कॉमन स्टॉक आउटस्टैंडिंग कंपटीशन ऑफ कॉमन स्टॉक आउटस्टैंडिंग फॉर्मूला विल बी दी बेसिक अर्निंग पर शेयर इज इक्वल टू नेट इनकम माइनस प्रेफर्ड डिविडेंड्स
डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ कॉमन शेयर्स। तो ये हमारे पास फार्मूला है डियर स्टूडेंट्स, जो डेटा हमारे पास गिवन है वो हम लिख लेंगे, जो डेटा नहीं है वो फाइंड आउट कर लेंगे। तो मेरे साथ रहिएगा। तो बेसिक अर्निंग पर शेयर इज गिवन इन द रिक्वायरमेंट, दैट इज डॉलर 2.50 नेट इनकम इज गिवन 1379904 इन द क्वेश्चन डिवाइडेड बाय प्रेफर्ड डिविडेंड्स गिवन नहीं है लिहाजा उसको हमने माइनस नहीं करना, अगर माइनस करना चाहते हैं तो माइनस जीरो होगा तो रिजल्ट विल बी दी सेम डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ कॉमन शेयर्स, ये हमने फाइंड आउट करने हैं बेसिकली। तो डियर स्टूडेंट्स क्रॉस मल्टीप्लाई करें आप तो नंबर ऑफ कॉमन शेयर्स इधर आ जाएंगे इज इक्वल टू 1379904 डिवाइडेड बाय 2.50। तो नंबर ऑफ कॉमन शेयर्स विल बी दी डबल 51 and 961.60। तो हमारे पास नंबर ऑफ कॉमन शेयर्स आउटस्टैंडिंग जो है 551,961, ये हमारे पास रिजल्ट आ गया 0.60। इफ यू वांट टू राउंड ऑफ द फिगर तो ये हो जाएंगे 551,962 शेयर्स। तो ये हमारा टारगेट था, हमने क्या किया जो अमाउंट्स गिवन थी फार्मूले में पुट कर दी, तो उसके बाद हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास रिजल्ट आ गया 551,961.60। दीज आर दी कॉमन शेयर्स आउटस्टैंडिंग। नाउ वी विल कैलकुलेट अनदर, व्हाई आर दी टैक्सेस ऑन दी कैजुअल्टी लॉस प्रेजेंटेड विद दी लॉस रादर देन विद इनकम टैक्सेस। डियर स्टूडेंट्स नाउ वी विल डिस्कस दी रिजल्ट्स। टुडे वी हैव सॉल्व दी वेरियस प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स एंड वी हैव डिस्कस दी बेसिकली बुक वैल्यू पर शेयर, स्टॉक ऑप्शंस, रिस्ट्रिक्टेड स्टॉक एंड स्टॉक एप्रिसिएशन राइट्स एंड वी हैव सॉल्व दी वेरियस प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स। दीज प्रैक्टिकल प्रॉब्लम वर टेकन फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक लाइक गिब्सन बुक। इट विल बी वेरी इजी फॉर यू कि व्हेन यू विल सी द बुक मैक्सिमम प्रॉब्लम विल बी देयर। अगर कुछ क्वेश्चन बुक से नहीं मिलते तो मैं क्वेश्चन जो आपके रेफरेंस बुक्स हैं वहां से उठा लेता हूं और साथ साथ आपको सॉल्व भी करवा लूं। तो डियर स्टूडेंट्स मुझे उम्मीद है कि आज का लेक्चर भी आपको बहुत समझ में आ गया होगा, क्योंकि बहुत आसान लेक्चर था और हमने उसकी पहले थ्योरी डिस्कस की, देन हमने उसके ऊपर प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स किए। तो आई थिंक आप ट्रबल में नहीं होंगे और आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे और आपको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, कल तक के लिए इजाज़त, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़।